बाबा जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। बाबा जी मुझे 35 साल की उम्र में अनुलोम करो। हाँ। बहुत ज्यादा छींकें आती थी, एक बार में 50-50 छींकें आती थी बाबा जी। और मैं भजन गाती हूँ तो भजन नहीं गा पाती थी, मेरी सांस फूलती थी बहुत ज़्यादा। तो मैंने फिर जो है जब आप मेरठ आए तब से मैंने योग आपको फॉलो किया, और तब से मैंने जो है जब मैंने ये योग किया तो मेरी छींकें, आज मुझे पता ही नहीं मेरी छींकें हैं ही नहीं, मुझे पता ही नहीं चलता कभी भी 12 महीने 300 दिन मुझे कभी जुकाम ही नहीं होता। पहले इतना ज्यादा जुकाम था? इतना होता था बाबा जी, तीसरे दिन होया रहता था। मुझे इतनी दवाई 2-2 3-3 बार मैं वो लेती थी खुराक, और तब भी मुझे फिर चक्कर आते। क्या फिर तो ना ऐसा मैंने यही प्राणायाम, अनुलोम विलोम और कपालभाति और भस्त्रिका तो जोर जोर से कर करके भगा दी। और दवाई क्या खाई थी? दवाई तो मैंने एलोपैथी की थी, इसमें कोई दवाई नहीं खाई बाबा जी मैंने। एलोपैथी की बंद कर दी और आयुर्वेद की कोई खाई नहीं, खाली प्राणायाम करके ठीक हो गई। और बाबा जी 15 साल की उम्र में मेरे आईसाइट वीक हो गई थी। शुगर भी ठीक कर लिया? चलो हाँ, आईसाइट वीक हो गई थी बाबा जी। हाँ। और मेरा 6 महीने चश्मा गिरता रहता था, नंबर 6 महीने चश्मा चढ़ता रहता था दूसरा, और नया चश्मा चढ़ता जी। और 40 के बाद फिर मेरी पहले दूर की थी, फिर पास की होने लगी। और जब से मैंने ये प्राणायाम किया, बस प्राणायाम ही किया बाबा जी, और मेरी आंख आज मैं बिना चश्मे के 12-12 बजे तक रात तक सिलाई कर लेती हूँ बाबा जी। लो भाई, ये जोरदार काम बताया जी। और जब मैं कपालभाति करती हूँ तो मेरे यहाँ से ऐसे लगता है कि यहाँ से हवा निकल रही है और मेरी आंख ठीक हो रही है बाबा जी। मुझे आप संकल्प करके और प्राणायाम किया ठीक जी, मुझे बहुत बाबा जी आप वरदान हैं इस दुनिया के लिए, है भारत के लिए नहीं बाबा जी, सारी दुनिया भारत की तरफ देख रही है। आप योग गुरु बाबा जी, आप एक वरदान है।